सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। मैं अभी आया था कॉलेज से जस्ट और मेरे को बहुत भूख लग रही थी, तो आओ कुछ यमी सा बनाते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी मैं बना रहा हूँ स्पाइसी सा क्रंची सैंडविच। उसके लिए मेरे पास हैं कुरकुरे एंड चिप्स हैं और टमाटो है और ब्राउन ब्रेड है और थोड़ी क्रीम वगैरह है। ओके। सो गाइस, घर पे कभी ट्राई करना, बहुत इजी सैंडविच है और बहुत यम्मी है। बाय बाय।